स्मिता ब्लॉगर है, आप लोग सभी का स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज से मैं जितना भी सब्सक्राइब और व्यूअर्स है, मैं सभी को मेरी तरफ से नमस्ते करती हूँ। आई होप सो आप सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे। कभी दुख मत होना, निराश मत होना, हमेशा खुश रहना। ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए, उधर मेरी बेटी बेड पर कैरम खेल रही है, अकेली अकेली कैरम खेल रही है। वो बोली मामा आओ खेलो खेलो मेरे साथ, वो अकेली बैठ कर खेल रही है। तो फ्रेंड्स, और बात नहीं करेंगे, चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं आज का ब्लॉग। ठीक है, तो वो हाय बोल रही है आपको। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज मैं नोज ब्लोइंग स्नीजिंग चैलेंज का एक वीडियो लेकर आई हूँ, पार्ट 2। ठीक है, जो मुझे बहुत सारा रिक्वेस्ट आया था मैम नोज ब्लोइंग का एक वीडियो बनाओ, तो खास उनके लिए मैं वीडियो लाई हूँ। ठीक है, आई होप सो आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगेगा, एंजॉय करो। ठीक है, बस देखिए, इसी से मैं आज करूँगी लॉन्ग ग्रास। देखिए, देखते हैं क्या होता है। तो हाँ फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आप देखते हैं तो लाइक नहीं करते हैं, शेयर भी नहीं करते हैं और सब्सक्राइब भी मत भूल जाते हैं। तो ऐसा क्यों करते हैं फ्रेंड्स? मुझे प्लीज़ आप लोग की सपोर्ट की ज़रूरत है। प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना फ्रेंड्स, और कमेंट तो शेयर करना। ठीक है, तो पास में बेल आइकन प्रेस है। तो मेरी बेटी भी वो बोल रही है। तो फ्रेंड्स, तो और बात नहीं करेंगे, चलो आज फ्रेंड्स बाल को थोड़ा बांध लेते हैं बैंड से। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। रेडी, 1 2 3 स्टार्ट। तो फ्रेंड्स ग्रास को थोड़ा पत्ता उसका निकल गए, देखिए। चलो देखते हैं। तो फ्रेंड्स मुझे जुकाम तो नहीं है, लेकिन ये करने से जुकाम हो जाएगी। तो फ्रेंड्स आप लोग को मज़ा आता है ना, मज़ा लगता है ना? देखते हैं और एक बार। आँखों में पानी आ गया है फ्रेंड्स, देखिए। देखिए,
जिन्होंने मुझे नोज ब्लैंक का रिक्वेस्ट किया था, प्लीज़। और आपको कैसा लगता है प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना। देखिए फ्रेंड, तो फ्रेंड्स वो नहीं कर पाऊंगी। मेरी आंखों में देखिए पानी आ गया है। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग एक बार एड करती हूँ, तो और नहीं कर पाऊंगी, ठीक है। आई होप सो आप सब एंजॉय किए होंगे, एंजॉय किए हैं ना। तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट कर बताना कैसा लगा वीडियो आज का ब्लॉग, ठीक है। और सब्सक्राइब करना मत भूलना फ्रेंड्स। आप देखते हैं सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं फ्रेंड्स, प्लीज़ प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना। और हाँ फ्रेंड्स, आपको किस तरह चैलेंज वीडियो अच्छा लगता होगा मुझे श्योर बताना। मैं ट्राई करूँगी वो चैलेंज वीडियो लेकर आऊँगी, ठीक है। मैं ट्राई श्योर करूँगी। और फ्रेंड्स रखती हूँ, फिर मिलते हैं। ओके बाय फ्रेंड्स, लव यू ऑल।